सो मौसम काफ़ी चेंज हो चुका है और बारिश भी बहुत ज़्यादा, इसकी वजह से बच्चों को अगेन से खांसी स्टार्ट हो गई है। बच्चों को नेचुरल रेमेडी से आराम आ जाए, प्रेफरेंस तो यही होती है। तो ये जर्शिक है, ये हम स्पेशली बच्चों को देते हैं। इम्यूनिटी बूस्टर है, इसके अलावा आपके असाब का जो थकान होती है, उसकी जो वीकनेस होती है, उसको ये बहुत अच्छा मेंटेन करता है। तो बट अभी जो है इन बच्चों को आवाज़ आ रही होगी आपको भी पीछे खांसी की। तो अभी हम सिर्फ क्या करेंगे, देसी घी मैंने डाला है तवे पे, और ये किशमिश ली है नॉर्मल, वो जो होती है ग्रीन वाली, बस इसको मैंने थोड़ा सा फ्राई किया है और 3 दिन के लिए इन बच्चों को दूंगी। इसके बाद कोई पानी कोई दूध नहीं उन्होंने लेना, बस डायरेक्ट ये लेंगे। वो 3 दिन लगातार करेंगे, इंशाल्लाह आराम आ जाएगा।